जय गौ माता दोस्तों। आज हम जान लेते हैं कि गिर गाय की खासियत क्या है। गिर गाय सबसे अधिक दूध देती है। यह गाय मुख्य रूप से गुजरात के गिर इलाके में रहती है, इसलिए इसका नाम गिर पड़ा। गिर नस्ल की देसी गाय दिन में 50 से 80 लीटर तक दूध दे सकती है।